हेलो दोस्तों, स्वागत है आपको हमारे चैनल का AK लर्निंग चैनल का। तो मैंने आज ही एक वीडियो डाला था हाउ टू मेक 3D गेम्स। मेरे चैनल पे जाके उस वीडियो को देख लेना, सब्सक्राइब कर देना और लाइक कर देना दोस्तों। तो आप लोगों को टाइटल पर पढ़कर समझ में आ ही गया होगा कि मैं आज क्या करने वाला हूँ। एक MI पावर बैंक को अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ, पूरा अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ और मैं आपको बताने जा रहा हूँ कुछ चीज़ें इस MI पावर बैंक के अंदर। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं हमारा वीडियो। तो दोस्तों यहाँ देखिए, मेरे पास पैकेट है MI पावर बैंक का। ये देखिए, मैं पैकेट को काट लिया दोस्तों, सॉरी, पर काट लिया तो अभी काट लिया। ठीक है, मैं दिखाता हूँ अंदर का क्या है। ये देखिए, पर पावर बैंक, ये MI पावर बैंक। ये देखिए दोस्तों, 20,000 mAh MI पावर बैंक, 20,000 mAh का ये पावर बैंक है। मेड इन इंडिया है दोस्तों, मेड इन इंडिया है दोस्तों, कोई बात नहीं। और यहाँ पर पीछे देखिए बहुत सारी बातें मैं आपको मुंह में बता दे रहा हूँ, दिखा नहीं सकता दोस्तों, कुछ प्रॉब्लम है। ये देखिए MI A1 4.3 फुल चार्जेस, iPhone 7 फुल चार्जेस, iPad mini 4 2.5 फुल चार्जेस, 2-way क्विक चार्जेस, Li पॉलीमर बैटरी, एंटी स्लिप स्क्रैच रेसिस्टेंट। और ये तो पहले बता ही चुका हूँ, 20,000 mAh पावर बैंक। यहाँ देखिए इसका प्राइस देखिए दोस्तों, यहाँ पर देखिए MRP ₹1,199। देखा दोस्तों, इसका दाम है, पर यह अच्छा है। MI पावर बैंक, मेरा जो MI मोबाइल है उसके लिए मैं लिया हूँ। ये पावर बैंक 20,000 mAh का है, अच्छा है इसलिए लिया। तो चलिए खोलते हैं अभी इस पावर बैंक को। तो यह देखिए क्या मिलता है। और ये पावर बैंक, ये देखिए दोस्तों हमारा MI का पावर बैंक, ये देखिए दोस्तों अच्छा है। और यहाँ पर देखिए 2 USB कनेक्टेड डिवाइस है, मतलब 2 मोबाइल चार्ज कर सकते हैं आप एक साथ। ये देखिए 1 और 2। और ये जो है ना, ये पावर बैंक का सिस्टम चार्जिंग है, मतलब पावर बैंक को चार्ज करना पड़ता है। और इसको जब चार्ज करना पड़ता है, जब 6-7 घंटे लग जाता है इसको चार्ज करने में। और एक बार चार्ज हो गया तो ज़्यादा जल्दी जाता नहीं है, बहुत सारे मोबाइल चार्ज करने के बाद ये जाता है दोस्तों। इसके अंदर कुछ और बातें बताने की मुझे ज़रूरत नहीं है, बस इतना ही बता दे रहा हूँ। ये MI का जो ब्रांड है ये बहुत ही अच्छा है, और खरीदेगा तो MI खरीदेगा। पावर बैंक यहाँ पर देखिए, 2 USB डिवाइस, पावर बैंक चार्जिंग, 20,000 mAh, 1,999, बहुत ही कम प्राइस है ये पावर बैंक के लिए। ठीक है दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं दूसरे वीडियो पर। तब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और इस वीडियो को लाइक कर देना दोस्तों। और कमेंट सेक्शन में भेजिएगा कि अगले किस टॉपिक पर ऊपर वीडियो बनाए दोस्तों। ठीक है दोस्तों, तो बाय बाय।